السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد محترم صدري اجلاس علمائے کرام معزز سامعین اسلامی بھائیوں بزرگوں نوجوانوں عزیز بچوں اور پردہ نشین خواتین اسلام آج کے اس اجلاس میں میرا موضوع ہے رمضان سے پہلے کے ضروری کام یا اسے آپ دوسرے الفاظ اور دوسرے جملوں میں یوں کہہ سکتے ہیں کہ رمضان کی آمد سے پہلے یا رمضان کے استقبال کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے اس حوالے سے میں کوشش کروں گا مختصر وقت میں 15 باتیں آپ کے سامنے رکھوں سب سے پہلی بات کہ اگر پچھلے رمضان کے روزے کسی کے چھوٹے ہوئے ہیں چاہے وہ مرد ہو یا عورت تو یہ ذمہ داری ہے کہ آنے والا رمضان سے پہلے اس کی قضا کر لی جائے آنے والا جو رمضان ہے اس سے پہلے قضا کر لی جائے بعض دفعہ مردوں کے بھی روزے چھوٹ جاتے ہیں سفر کی وجہ سے یا کسی بیماری کی وجہ سے اور عورتوں کے ساتھ تو مختلف طرح کے مسائل ہیں جن کی وجہ سے ان کے روزے چھوٹ جاتے ہیں تو آج 21 تاریخ ختم ہوئی ہے 22 تاریخ کا آغاز ہوا ابھی رمضان آنے میں 8-9 دن ہے اگر کسی کے روزے چھوٹے ہیں ایک آدھ دو روزے تو یاد رہے کہ یہ رمضان کے روزے چھوٹے فرض روزے چھوٹے جن کی قضا آپ کے اوپر لازم ہے تو اگر کسی کے روزے چھوٹے ہوئے ہیں تو آنے والے رمضان سے پہلے اس کی قضا کر لیں اما عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میرے اوپر رمضان کے روزے ہوتے تھے میں اس کی قضا نہیں کر پاتی تھی مگر اگلے سال کے رمضان سے پہلے شعبان کے مہینے میں کیوں اس لیے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حاجت و ضرورت کو پوری کرنے میں اور دیگر کاموں میں بزی رہتی تھی اس لیے مجھے بیچ میں روزوں کی قضا کا وقت نہیں مل پاتا تھا تو میں شعبان میں مکمل کر لیتی تھی اگر کسی نے پچھلے دنوں میں رمضان کے چھوٹے ہوئے روزے نہیں رکھے ہیں تو اس کی ذمہ داری ہے کہ آنے والے رمضان سے پہلے وہ یہ روزے مکمل کر لے یہ پہلی بات دوسری بات رمضان کے آنے سے پہلے ہمیں دعا کرنا چاہیے کہ اللہ ہمیں رمضان تک پہنچا دے کیوں اس لیے کہ رمضان کا مہینہ بڑا مبارک مہینہ اللہ رب العالمین نے اس امت کے لیے بہت سے ایسے اوقات لمحات مہینے دن سال رکھے ہوئے ہیں راتیں رکھی ہوئی ہیں کہ جن میں آپ عبادت کریں کم وقت میں آپ کو بہت سارا ثواب مل جاتا ہے تو ایسا موقع آپ کی زندگی میں بار بار آئے اور ابھی آپ رمضان سے قریب ہیں تو رمضان کے مہینے کی پانے کی اللہ سے دعا کریں بہت سے ہمارے بھائی ہیں بہنیں ہیں پچھلے رمضان ہمارے ساتھ تھے لیکن ان کا اس دوران انتقال ہو گیا
और अभी भी बहुत से लोग इस रमज़ान से पहले जो मुसलमान हैं उनका इंतकाल होगा, चाहे वो आपके बम्बई शहर में रहते हों, आपके मुल्क में रहते हों, दूसरे मुल्क में रहते हों। हमें नहीं पता हमारी मौत कब आएगी, लेकिन मौत का वक्त मुकर्रर है। मगर हमारा जो काम है वो हमें करना चाहिए कि अल्लाह हमें रमज़ान के महीने तक पहुँचा दे। दुआ का अहतमाम करना चाहिए। बाज़ लोगों ने तो दुआ का अहतमाम किया, यहाँ तक किया कि ज़ईफ़ हदीसें गढ़ ली, जैसा कि सोशल मीडिया पर बहुत दफ़ा आप ये दुआ सुनते होंगे, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शाबान व बल्लिगना रमज़ान, कि अल्लाह रजब में शाबान में बरकत दे और हमें रमज़ान तक पहुँचा दे। ये दुआ सही नहीं है, ये दुआ सही नहीं है कि रजब और शाबान में बरकत की दुआ मांगी जाए और रमज़ान तक पहुँचने की अल्लाह से दुआ करें। हाँ, आप अपनी ज़बान में चाहें तो ये दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह आपको रमज़ान के महीने तक पहुंचा दे, रमज़ान का महीना आपको मिल जाए। तो रमज़ान का महीना मिल जाने की दुआ अल्लाह रब्बुल आलमीन से आप करें, ये रमज़ान से पहले का एक और ज़रूरी काम है। तीसरा काम ये है कि अगर आपको आने वाला रमज़ान का महीना मिल रहा है तो इस पर आप अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करें, इस पर आप अल्लाह का शुक्र अदा करें। क्यों? इसलिए कि देखें, बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनको रमज़ान का महीना नहीं मिलेगा, बहुत से ऐसे होंगे जिनकी वफ़ात हो जाएगी, बहुत से ऐसे होंगे जो आपके दरमियान नहीं रहेंगे। आप अगर रहते हैं, रमज़ान का महीना आपको मिलता है, तो आप इस पर अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करें कि अल्लाह तेरा फजल है कि तेरी तौफीक से हमें एक और मुबारक महीना मिला है और हम इसमें ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करने का जो है मौका पा रहे हैं। तो ये तीसरा काम है कि रमज़ान का महीना मिले आप तो आप अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करें। चौथी बात क्या है? बहुत दफ़ा क्या होता है, हमें नेमत मिलती है लेकिन नेमत के मिलने का एहसास नहीं होता। हमें जवानी की नेमत है, वक्त की नेमत है, माल की नेमत है, ऐसी जो है मजलिसों की नेमत है, और घर के करीब मस्जिद जैसी अजीम नेमत है कि आपको नमाजों के लिए बहुत ज़्यादा यहाँ वहाँ जाना नहीं पड़ रहा, आपके घर के बगल में मस्जिद। ये बड़ी बड़ी नेमतें हैं अल्लाह की, शुक्र अदा करना चाहिए। लेकिन बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि हमें कोई नेमत मिलती है लेकिन उसकी अजमत और उसकी अहमियत का एहसास हमें नहीं होता। कितने ऐसे हैं हॉस्पिटल में पड़े हैं वो शिफा की दुआ मांग रहे हैं, कितने ऐसे हैं बूढ़े हो गए हैं और वो ये जुमला दोहरा रहे हैं लैत शबाब यऊद, ऐ काश जवानी लौट आए। कितने ऐसे हैं कब्रिस्तान में मौजूद हैं, अफसोस कर रहे हैं, अल्लाह से कहते लअल्ली अअमलु सालिहन फीमा तरक, अल्लाह दुनिया में वापस भेज दे ताकि नेकियां कर लूं, अच्छाइयां कर लूं। पछता रहे हैं, अफसोस कर रहे हैं। हमें हमारी ज़िंदगी में, हम जिंदा हैं, बहुत सी चीज़ें मिलती हैं, हमें उनकी अहमियत का एहसास नहीं होता। ऐसे ही रमज़ान का महीना आता है, आएगा, रमज़ान का महीना पाएंगे लेकिन उसकी अहमियत का एहसास नहीं। ठीक है, रमज़ान आया, खुश हो लिए और जैसे तैसे गुजर गया। रमज़ान की अहमियत का एहसास होना चाहिए, इसकी अजमत का एहसास होना चाहिए। रमज़ान की अजमत के लिए ये बात काफ़ी है कि इस महीने में कुरान नाजिल हुआ, शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान, रमज़ान का महीना वो महीना है जिसमें कुरान नाजिल किया गया। रमज़ान की अजमत के लिए ये बात काफ़ी है कि साल के 12 महीनों में सबसे अफजल महीना आई। रमज़ान की अजमत के लिए बात काफ़ी है कि इसमें एक रात ऐसी है जिस रात में इबादत का सवाब आपको 1000 महीनों के इबादत के सवाब के बराबर मिलता है। ये रमज़ान की अजमत है, ये रमज़ान। अल्लाह रब्बुल आलमीन हर रात जहन्नम से जहन्नमियों को आज़ाद करता है, रोज़ों पर सवाब मिलता है। रमज़ान की अहमियत ये है कि रमज़ान के महीने के रोज़े फ़र्ज हैं, ये इस्लाम का एक रुकन है। अगर आप इसको नहीं मानते या अमल से आप इसका इनकार कर देते तो बहुत मुमकिन है कि आप दायरे इस्लाम से खारिज हो जाएं। इस्लाम का एक रुकन ये रमज़ान के महीने की अजमत, हमें इस महीने की अजमत का एहसास नहीं है। इसीलिए देखें, रमज़ान आता है, चला जाता है, ना हम बहुत सारी नेकियां कर पाते हैं और ना बहुत सारी नेकियां हमारी झोली में जमा हो पाती हैं। हमें इसे महीने की अजमत का एहसास भी होना चाहिए कि एक ऐसा महीना आ रहा है कि जो महीना बड़ा अजीम है,
बड़ी बरकतों वाला है, और इस महीने को अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुबारक महीना करार दिया है। ये चौथी बात। पांचवी बात क्या है? रमज़ान के महीने के आने से पहले खुशी और मसर्रत का इजहार होना चाहिए, लेकिन खुशी और मसर्रत के इजहार के लिए कोई गैर शरई तरीका आप इख्तियार नहीं करेंगे। हमारे यहाँ क्या है, रमज़ान का महीना आता है, चाँद निकलता है तो लोग पटाखे फोड़ते हैं, आतिशबाजियाँ करते हैं, बहुत दफ़ा कोई गैर अखलाकी हरकत करते हैं, बहुत दफ़ा जो है किसी और तरह की कोई तकरीब या किसी और तरह की कोई जो है कोई काम करते हैं, कोई हरकत करते हैं। हमारी शरीयत कहती है ऐसी कोई हरकत नहीं करना। लेकिन हाँ, रमज़ान आ रहा है, रमज़ान के आने की खुशी और उसके आने पर मसर्रत का इजहार होना चाहिए। कैसे करेंगे आप? हमारे घरों में चर्चा होना चाहिए, हमारे घरों में चर्चा होना चाहिए कि रमज़ान आ रहा, रमज़ान आ रहा। अपने बच्चों से कहें, अपने घरों में तस्करा करें, घर के ख़ानदान के अफराद के सामने तस्करा करें कि रमज़ान का महीना आ रहा है, क्या तैयारी हो रही। और आप जानते हैं, रमज़ान का महीना जब आता था, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के दरमियान ऐलान करते थे, कद अताकुम शहरुल मुबारक, मेरे सहाबा एक ऐसा महीना आ गया है जो महीना बरकतों वाला है, जो महीना बरकतों वाला है। और आप जानते हैं, रमज़ान आता है, ये खुशी और मसर्रत का इजहार तो है कि अल्लाह जन्नत के तमाम दरवाजे खोल देता है, जहन्नम के सारे दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, और सरकश शयातीन को कैद कर दिया जाता है। अल्लाह की तरफ से पुकारने वाला पुकारता है, या बागी अल खैर अकबिल व या बागी शर अक्सर, ए खैर के तलबगार आगे बढ़, और ए बुराई चाहने वाले रुक जा, अपने चाल को वहीं पर रोक दे, बुराई से बाज आ जा। ये खुशी और मसर्रत के इजहार का एक तरीका है। आप देखें, गांव वगैरह में रमज़ान जब आता था, कैसे खुशी और मसर्रत का इजहार होता था, कैसे गांव से घर से बाहर लोग खेतों में खलियान में निकल जाते थे चाँद देखने के लिए, चाँद देखने के लिए कि चाँद निकलेगा। औरतें घर की छतों पर चली जाती थी कि चाँद देखा जाएगा। हमने तो ये सुन्नत भी छोड़ दिया, ये प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, चाँद देखना चाहिए आपको। हम तो इंतज़ार करते, जमीयत ऐलान करेगी, तंजीम की तरफ से ऐलान आ जाएगा, सोशल मीडिया पर मैसेज आ जाएगा कि चाँद निकल गया। गलत बात। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सूमु लिरुयतिही व अफ्तिरु लिरुयतिही, चाँद देख कर रोज़ा रखो और चाँद देख कर रोज़ा रखना बंद कर दो। हम तो ईद का चाँद देखने का एहतमाम करते हैं, लेकिन हम रमज़ान के रोज़ों के लिए चाँद देखने का एहतमाम नहीं करते। पुराने ज़माने में कैसे बच्चे चाँद देख करके गलियों में और गाँव की सड़कों पर दौड़ते थे कि रमज़ान का महीना आ गया। ये खुशी और मसर्रत का इजहार हमने भुला दिया, ये चीज़ हम मिस कर रहे हैं, और हमारे समाजों मुआशरे में ये चीज़ मफकूद होती जा रही है। रमज़ान का महीना आए, हमें खुशी और मसर्रत का इजहार करना चाहिए, लेकिन कोई गैर अखलाकी और कोई गैर शरी हरकत करने से भी हमें दूर रहना चाहिए। छठी बात कि जब रमज़ान का महीना आए तो उससे पहले हमें अपनी नीयतें खालिस कर लेना चाहिए, अच्छी नीयत के साथ रमज़ान में जाएँ कि बहुत सारी नेकियाँ करेंगे, बहुत सारी अच्छाइयाँ करेंगे, और ये सारे काम अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए करेंगे, ये सारे काम अल्लाह को खुश करने के लिए करेंगे। रमज़ान का रोज़ा रखेंगे अल्लाह को खुश करने के लिए, तरावी पढ़ेंगे अल्लाह को खुश करने के लिए, और सदका खैरात करेंगे अल्लाह को खुश करने के लिए, और दीगर नेकियों के काम करेंगे अल्लाह को खुश करने के लिए। क्यों? इसलिए कि रियाकारी जिस भी इबादत में दाखिल हो जाए, आप तरावी पढ़ें, आप रोज़ा रखें, आप जो है सदका खैरात करें, आप जो है सहरी करें या कराएं, इफ्तार करें, करवाएं, और दीगर नेकियां जो रमज़ान की नेकियां हैं, आप ये सारी नेकियां करें, लेकिन पीछे मकसद हो ताकि लोग देखें, कहें कि हाँ, ये जो बंदा बड़ा पक्का रोज़ेदार है, बड़ी कुरान की तिलावत करता है, ये करता है, वो करता है, आपको आपकी इबादतों पर कोई सवाब नहीं मिलेगा। क्यों? इसलिए कि इसमें इखलास नहीं, ये रियाकारी, ये दिखावा है, और दिखावे के काम पर अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से आपको सवाब नहीं मिला करता। ये छठी बात। सातवीं बात क्या है? रमज़ान से आप फ़ायदा कैसे उठाएंगे, इसकी एक तरतीब बनाइए। कागज़ उठाइए, कलम उठाइए, और कागज़ और कलम उठा करके आप लिखिए कि रमज़ान में कौन कौन से काम करना फ़र्ज़ है। रोज़ा रखना फ़र्ज़ है, नमाज़ पढ़ना फ़र्ज़ है,
कुरान की तिलावत करना फ़र्ज़ है, ज़कात आपके माल में निकल रही है ज़कात देना फ़र्ज़ है, ये सारे फ़र्ज काम उसको एक तरफ लिखिए। दूसरी तरफ कौन कौन सी चीज़ें फ़र्ज नहीं है, सुन्नत है, नफल है, उसको एक तरफ लिखिए, और जो फ़र्ज काम है आप उनको मुकद्दम रखिए कि इसको करना ही करना है। भाई नमाज साल के 12 महीने फ़र्ज है, रमज़ान के रोज़े आपको रखना ही रखना है, कुरान की तिलावत साल के 12 महीने आपको करना है, रमज़ान में और ज़्यादा तिलावत करना है आपको। तो ये फ़राइज़ वाले काम एक तरफ और नवाफिल के काम एक तरफ लिखें। जो काम फ़र्ज है उसको पहले नंबर पर करने की आप कोशिश करें, ऐसा ना हो कि तरावी पढ़ने के चक्कर में आप जो है दीगर फ़राइज़ को भूल जाए। दीगर तरावी ये नफल है, ये नफली नमाज है, ये फ़र्ज नमाज नहीं है। बाज़ लोगों को शौक़ अच्छी बात, लेकिन बाज़ लोगों को शौक़ इतना होता है कि तरावी की नमाज़ पढ़ने के लिए टाइम पर आ जाते हैं, लेकिन पीछे उनकी फ़र्ज़ छूट जाती, पीछे उनकी फ़र्ज़ छूट जाती, ये गलत बात। फ़र्ज़ भी आप जमात के साथ पढ़ें और तरावी भी अगर अल्हम्दुलिल्लाह आप पढ़ रहे हैं बहुत अच्छी बात है, सवाब मिलेगा आपको, आप उसको भी जमात के साथ पढ़िए रमज़ान में जैसा कि एहतमाम किया जाता है। तो एक तरतीब होनी चाहिए कि रमज़ान से हम कैसे फ़ायदा उठाएंगे, वरना होता क्या है हमारे पास कोई टाइम टेबल नहीं है, कोई टाइम टेबल है। बंदा क्या करता है, सहरी खाता है, वहीं खा खा के वहीं सो जाता है, इफ्तारी करता है, जब तक इफ्तारी इसकी ख़त्म होती है तब तक यहाँ मगरिब की नमाज ख़त्म हो जाती है। ये कितने अफसोस की बात है कि आप खाने के चक्कर में फ़र्ज़ नमाज जमात के साथ छोड़ रहे हैं, आपके यहाँ कोई तरतीब नहीं। भाई खाना बाद में भी खा सकते हैं, इफ्तारी बाद में भी खा सकते हैं, कोई आपके हक पर डाका नहीं डालेगा, कोई आपके सामान को आपके हिस्से का खाना फल फ्रूट मेवा जो भी है वो नहीं खा जाएगा, वो घर वाले आपके लिए रखेंगे। आइए नमाज पढ़िए जमात के साथ, सुन्नत अदा कीजिए, जाइए घर पर आराम से बैठ के खाइए, चाय पीजिए, जो भी करना है कीजिए। ये क्या कि आप जो इफ्तारी के चक्कर में खाने के चक्कर में फ़र्ज़ को छोड़ रहे हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं सहरी खाते हैं वहीं सो जाते हैं, फजर की नमाज जमात के साथ नहीं, उठेंगे सुबह तब पढ़ेंगे, कब उठेंगे जोहर में उठेंगे, फिर जोहर के साथ आकर के फजर पढ़ेंगे। बहुत से लोग ऐसे हैं रात में जो है बीवी से ख्वाहिश को पूरी किया, नहाते नहीं, सहरी खाया, सो गए, कब नहाएंगे, सुबह उठेंगे तब नहाएंगे। कितने अफसोस की बात है, कितने अफसोस की बात है कि आप अपनी मर्जी से जो है दीन को चलाना चाह रहे हैं, अपनी इबादतों को जो है आगे अंजाम देना चाह रहे हैं। रमज़ान के ताल्लुक से आप इससे इस्तेफादा कैसे कर सकते हैं, रमज़ान को अपने लिए फ़ायदेमंद कैसे बना सकते हैं, इसकी एक तरतीब होनी चाहिए। अभी पिछले दिनों देखें शबे बारात लोगों ने मनाया, जिसकी कोई हकीकत नहीं, जो बिदात है अपने आप में, जो अपने आप में बिदात है। क्या किया लोगों ने, दुकानें बंद रखी, दुकानें बंद रखी, इबादतें किए, जबकि इनको दुकान नहीं बंद करना चाहिए, इबादत ठीक है जो साबित है वो करें, रातों रात भर जाग रहे, बिदात के काम अंजाम दे रहे। और यही लोग रमज़ान में क्या करेंगे, दुकानें बंद नहीं करेंगे, यही लोग दुकान खोल करके बैठे रहेंगे, यही लोग दुकान खोल करके बैठे रहते हैं, ना इनको तरावी से मतलब, ना जमात के साथ नमाज पढ़ने से मतलब, ना कुरान की तिलावत से मतलब, ना लैलतुल कद्र में जो है शब्बेदारी से मतलब है, जागने से मतलब है। तो हमारी ज़िंदगी में रमज़ान आता है चला जाता है, हम रमज़ान को अपने लिए फ़ायदेमंद नहीं बना पाते। रमज़ान से फ़ायदा कैसे उठाना है इसकी आप तरतीब बनाएं, एक जो है रूटीन बनाएं कि मुझे ये काम करना है, और उस काम को उसके वक्त पर अंजाम देने की कोशिश करें। ये सात नंबर। आठवां नंबर है कि रमज़ान से पहले रमज़ान में जो भी चीज़ें हैं, जो भी मसाइल हैं, उन मसाइल से मुतालिक जानकारी हासिल करें। होता क्या है, बहुत दफ़ा इंसान को कोई चीज़ नहीं पता, कर लेता है, जब कर लेता है फिर पूछता है, जब वो काम हो जाता है या कर लेता है फिर आकर के इमाम साहब से, आलिम साहब से फ़ोन करके या मुलाकात करके पूछता है कि मुझसे ये गलती हो गई है, ये काम हो गया, मैंने ऐसा कर लिया, अब क्या करना चाहिए। नहीं भाई, पहले जानकारी हासिल कीजिए कि रमज़ान में क्या किया जा सकता है, क्या नहीं किया जा सकता है, जो किया जा सकता है उसको कब कब किया जा सकता है और कब कब नहीं किया जा सकता, ये पूरी तरतीब आपके जहन में रहनी चाहिए। रमज़ान से मुतालिक सहरी हो, इफ्तार हो, कुरान की तिलावत हो, तरावी की नमाज हो, और दीगर तमाम चीज़ें, इन तमाम चीज़ों से मुतालिक मसाइल आप जानकारी हासिल करें। हर रमज़ान जो है उलमा बताते हैं, खुतबात होते हैं, हमारे दिमाग से छूमंतर हो जाता हो, गायब हो जाता हो, सेव नहीं रखते हम उसको। क्यों? इसलिए कि दुनिया भर की चीज़ें दिमाग में है, तो दीन की बात कहाँ से रहेगी।
आप दुनिया भर की चीजें निकालेंगे, मेमोरी खाली करेंगे, स्टोरेज पैदा होगा, तो फिर दीन की बात जाकर के उसमें महफूज होगी। कि दुनिया भर की चीजें आपने दिमाग में डाल रखा, स्टोरेज नहीं है उसमें, तो फिर आपके दिमाग के अंदर दीन की बातें दाखिल नहीं होंगी। तो रमजान से पहले रमजान से मुताल्लिक तमाम मसाइल की जानकारी हासिल कर ले, ये एक और काम है। नौवा काम कि अगर अल्लाह ने आपको माल दिया है, साहिब निसाब हैं, तो जैसा कि हमारे यहां मामूल है कि लोग रमजान में जकात निकालते हैं, जबकि असल क्या है जकात के ताल्लुक से कि जकात जब माल पर साल पूरा होगा तब जकात देना है। अगर वो रजब में पूरा हो रहा है तो रजब में, शाबान में पूरा हो रहा है तो शाबान में, रमजान में पूरा हो रहा है तो रमजान में, और किसी महीने में पूरा हो रहा है तो उस महीने। हमारे यहां बाज दफा लोग प्लॉट खरीदते हैं बेचने के लिए, हमारे यहां बाज दफा लोग जमीन खरीदते हैं बेचने के लिए, और फ्लैट खरीदा बेचने के लिए, वो कब खरीदा? रबीउल अव्वल में। जकात कब दे रहे हैं? रमजान में। कितने महीने बीच में? 5 महीने। इस बीच आप दुनिया से चले गए, आपका हिसाब व किताब कौन करेगा? रबीउल अव्वल में आपने प्लॉट लिया, फ्लैट लिया, जमीन ली, रबीउल अव्वल में महीना मुकम्मल हो गया, साल मुकम्मल हो गया, फिर आप रमजान तक उसको डिले क्यों कर रहे हैं? जकात ये भी इस्लाम का एक अहम रुकन है। अगर आपने जकात को उसके वक्त पर अदा नहीं किया तो गोया कि आपने इस्लाम के एक रुकन को गिरा दिया या गिराने की कोशिश कर रहे हैं। जब साल पूरा होगा तब जकात देना आपको। अब अगर रमजान में आपका साल पूरा हो रहा है, चाहे औरतों के जेवरात पर, चाहे मर्दों की तिजारत पर, या ऐसे ही और दीगर वो तमाम तर चीजें जिन पर जकात फर्ज होती है, तो आप क्या करें? आप जकात से मुताल्लिक मसाइल मालूम कर लें और पूरा कैलकुलेशन कर लें, पूरा हिसाब किताब कर लें कि मेरा इतना माल है, इतना दुकान में है, इतना बैंक में है, और इन तमाम पर कितनी जकात निकलने वाली है। एक औरत है, उसके जेवरात हैं 7.5 तोले से जायद हैं, और वो असली सोना है, उस पर जकात फर्ज हो जाती है, यानी 85 ग्राम सोना। अब उस औरत की जिम्मेदारी है कि उस पर जकात निकाले, उसका शौहर उसकी तरफ से निकाल दे काफ़ी होगा, अगर शौहर नहीं निकालता तो औरत को हर सूरत में निकालना ज़रूरी है, वरना औरत गुनहगार होगी। ये तमाम चीज़ें हमें जानना चाहिए और इस ताल्लुक से तमाम तर मसाइल की जानकारी होनी चाहिए। क्यों? इसलिए कि जब तक जकात मुकम्मल नहीं निकलेगी तब तक गरीबी दूर नहीं हो सकती, और जकात को मुस्तहिकीन तक पहुंचाने की कोशिश कीजिए। और एक बात इसी में ये कि बहुत दफा क्या लोग समझते हैं कि ये मेरा माल है, जकात का जो 2.5% है ना वो आपका है ही नहीं। बहुत दफा लोग सोचते हैं मेरा है, वो आपका नहीं है। अगर आपने खा लिया फबशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, अल्लाह फरमाते हैं ऐसे लोगों को दर्दनाक अजाब की खुशखबरी सुना दीजिए। यौम युहमा अलैहा फी नारी जहन्नम फतुकुवा बिहा जिबाहुहुम व जुनूबुहुम व ज़ुहूरुहुम, इन्हीं के माल को तपाया जाएगा, इनकी पेशानी पहलू और पीठ को दागा जाएगा, कहा जाएगा हाज़ा मा कनज़्तुम लि अन्फुसिकुम, ये वो माल है जो तुमने अपने लिए जमा किया था, तो आज अपने जमा किए हुए माल के अजाब का मजा चखो। तो 2.5% जो आपके माल में जकात फर्ज हो रही है उसको मुस्तहिकीन तक पहुंचाइए। इसमें एक जर्रा, एक पैसा भी इसमें आपका नहीं है, वो सारा का सारा उन लोगों का है जिनके ताल्लुक से अल्लाह ने बयान किया है कि जकात इन लोगों को दी जाएगी, इन लोगों को ट्रांसफर की जाएगी। ये नवी बात कि अगर साहिब निसाब हैं, माल है आपके पास, अल्लाह का करम है, तो अपने माल का हिसाब व किताब कीजिए और उसकी जकात निकाल दीजिए। दसवीं बात यह है, मैं इसको खास अलग से जिक्र कर रहा हूं, क्यों? कुरान की तिलावत की तरतीब बनाइए। इसमें कुछ अहम बातें मैं आपके सामने रखूंगा। कुरान की तिलावत की तरतीब क्या? रमजान जो है ये कुरान का महीना है, शहरु रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, रमजान में कुरान नाजिल किया गया। हमारे यहां होना तो ये चाहिए कि साल के 12 महीने हम कुरान पढ़ें, लेकिन हम क्या करते हैं? सिर्फ रमजान में पढ़ते हैं, या कभी हो गया, या जुमा अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से लोगों का मामूल होता है सूरतुल कहफ पढ़ते हैं, लेकिन जो जुमा को पढ़ता है वो और दिनों में भी पढ़ता है। लेकिन बहरहाल आम मामूल क्या है लोगों का कि वो साल भर कुरान नहीं पढ़ते मामूल से, रूटीन से, लेकिन रमज़ान में पढ़ते। बहुत अच्छी बात है, रमज़ान में आप पढ़ रहे हैं। बहुत से लोग मजाक उड़ाते हैं ऐसे लोगों का, ये साल भर नहीं पढ़े रमज़ान में पढ़ रहे। गलत बात, मजाक नहीं उड़ाना ऐसे लोगों,
हो सकता है इसी की बरकत से अल्लाह और तौफीक दे दे वो साल के 11 महीने पढ़े। तो सबसे पहली बात कि रमज़ान में कुरान पढ़ने की कोशिश करना चाहिए, तिलावत करना चाहिए। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर साल जिब्रील अलैहिस्सलाम को रमज़ान में मुकम्मल कुरान जितना नाजिल हो चुका होता था दौर करवाते थे, सुनाते थे। और जिस साल आपकी वफात हुई इससे पहले वाला रमज़ान जो आया संदस हिजरी में, आपने दो बार सुनाया। क्या पता चला कि हमें कम अज कम एक बार मुकम्मल कुरान पढ़ने की कोशिश करना चाहिए। उससे ज़्यादा हो जाए अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत से लोग 5 बार 7 बार 8 बार 10 बार भी पढ़ते हैं, बहुत अच्छी बात। कुरान की ज़रूर तिलावत कीजिए इस महीने के अंदर। साथ ही साथ अगर आपको कुरान पढ़ना नहीं आता है, बहुत से लोग हैं पुराने ज़माने के हैं कुरान नहीं पढ़ना आता, बहुत सी ख़वातीन हैं, तो क्या करें? अल्हम्दुलिल्लाह आजकल वसाइल है, ऐसे लोगों को चाहिए कि वो कुरान की तिलावत सुने। जैसे कुरान पढ़ना इबादत है ना, तिलावत करना इबादत है, ऐसे ही सुनना भी इबादत है। वो इज़ा कुरी अल कुरान फस्तमिउ लहू व अंसितु, जब कुरान पढ़ा जाए तो खामोश रहो और गौर से सुनो ताकि तुम पर अल्लाह की रहमत नाजिल की जाए। तो जिन लोगों को पढ़ना नहीं आता है वो लोग कुरान सुने। और इसी में एक और बात कि कुरान पढ़ना सीखने की कोशिश करें। हमारे अफसोस की बात है ना, देखें वही हजरात वही औरतें जिनको कुरान पढ़ना नहीं आता, उम्र कितनी हो गई है 50 साल 60 साल की उम्र हो गई है, इस दौरान बहुत सी चीजें नहीं आती थी लेकिन सीख लिया। क्या नहीं सीखा? कुरान पढ़ना, कुरान पढ़ना नहीं सीखा। कितने अफसोस की बात है कि दुनिया भर की चीजें सीख रहे हैं लेकिन कुरान पढ़ना नहीं सीख रहे। क्यों? इसलिए कि कुरान को हम जरूरत नहीं समझते हैं। कुरान को जरूरत समझेंगे तो ये मोबाइल को जरूरत समझा, मोबाइल चलाना सीख लिया। 60 साल के बुजुर्ग ने, 70 साल का आदमी भी मोबाइल चलाता है, 70 साल की बुढ़िया औरत भी मोबाइल चलाती है और सब जान रही है उसको कहाँ वीडियो मिलता है, कहाँ क्या मिलता है, कहाँ क्या मिलता है, लेकिन कुरान पढ़ना नहीं आता। अच्छा, इसी में हमारे यहाँ बहुत से लोग हैं हिंदी में कुरान पढ़ते हैं, रोमन में कुरान पढ़ते हैं और किसी लैंग्वेज में कुरान को लिख दिया गया उसमें कुरान पढ़ते। भाई कुरान अरबी में नाजिल किया गया, बिलिसानिन अरबी मुबीन, कुरान अरबी जबान में। उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में जब मुसहफ़ लिखा गया, पहले जमा हुआ अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में, और उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में एक मुसहफ़ पर तमाम लोगों को जमा किया गया। इस्लामी हुकूमत अलग अलग इलाकों में फैल चुकी थी, तमाम लोगों को बिलुगतिन वाहिदा एक ज़बान पर जमा किया गया कि कुरान अरबी ज़बान में नाजिल किया गया है, अरबी ज़बान में ही होगा। हमारे यहाँ लोग आसानी तलाश करते हैं, ना अरबी पढ़ना सीख रहे हैं, ना अरबी जानना सीख रहे हैं, ना जो है उसके हवाले से कोई फिक्र है, कोई जो है होशमंदी है हमारे यहाँ। भाई आसानी से हिंदी में, रोमन में, कन्नड़ा में, तमिल में, फलानी ज़बान में, फलानी ज़बान में। कुरान अरबी ज़बान में नाजिल हुआ और उसको किसी और ज़बान में ले जा करके पढ़ा जा रहा, उसमें कितनी गलतियाँ होंगी आप तसव्वुर कर सकते। तो कुरान पढ़ना सीखिए, किसी आलिम को हाफिज़ को हायर कीजिए, 10-15-20 हज़ार जाए लगाइए। दुनिया भर की चीज़ों के लिए लगाते हैं लेकिन वो इल्म जो दुनिया में भी आपके लिए फ़ायदेमंद है, आखिरत में भी फ़ायदेमंद है, उसके लिए 10-20-15 हज़ार नहीं लगा सकते। अजीब अफसोस की बात है, हमारे यहाँ एक ऐसा दिमाग बन गया कि नहीं चलता है, कोई चलता वलता नहीं है, कुछ नहीं चलता। जब तक वसाइल नहीं थे चलता था, अल्हम्दुलिल्लाह वसाइल हैं, सीखना चाहिए, कोशिश करना चाहिए। अच्छा, इसी में हमारे यहाँ कुछ लोग क्या करते हैं, कुरान की तिलावत करते हैं। कैसे करते हैं? कुरान लिया है ऐसे करते, ऐसे उंगली फेरते जाते हैं और आंख हिलाते जाते हैं, यहाँ से वहाँ, राइट लेफ्ट, ना आवाज़ आ रही है ना होंठ हिल रहा, इसे कुरान पढ़ना नहीं कहते, इसे कुरान पढ़ना नहीं कहते, इसे मुताला करना कहते हैं, इसे स्टडी करना कहते हैं, इसे रीडिंग करना कहते हैं, इसे तिलावत करना और पढ़ना नहीं कहते। पढ़ना किसको कहते हैं? तिलावत करना, जब आपके मुंह से आवाज आए या आपके होठों में हरकत हो कम से कम, इसे तिलावत कहते हैं। आप देखें मस्जिद में लोग बैठे हुए हैं कुरान की तिलावत करते हैं, इसे फेरते जाते हैं, उंगलियां फेरते जाते हैं, गलत बात, ऐसे नहीं करना आपको तिलावत। ये तिलावत कहा ही नहीं जाएगा, इसको इस पर उलमा के फतावे मौजूद हैं कि इसको कुरान की तिलावत नहीं कहा जाएगा। अच्छा, कुरान के हवाले से एक और बात, हमारे यहाँ कोताही कितनी है, मैं कई मरतबा लोगों से बात कहता हूँ कि आप देखें यहाँ कितने लोग बैठे माशाल्लाह बुजुर्ग भी हैं, बचपन में जो सूरतें याद की थी आज भी वही है ना, आज भी वही है,
उम्र 20 से 60 पहुंच गई, 40 साल में 40 आयत भी याद नहीं किया इन्होंने, कितने अफसोस की बात। आने वाले रमजान को आप अपने लिए बेस्ट बनाए, कैसे? इस रमजान कुछ ना कुछ कुरान की आयतें सूरतें नया याद करने की कोशिश करें। हम सारी चीजें कर रहे हैं, अफसोस की बात कितनी है ना, 24 घंटे में सैकड़ों मैसेज देख लेते हैं, आजकल तो सैकड़ों रील्स और शॉर्ट्स देख लेते हैं फेसबुक पर, यहां वहां की दुनिया में कई वीडियोस देख लेते हैं, क्या मर्द क्या औरत, क्या बूढ़ा क्या बूढ़ी, लेकिन अल्लाह के कलाम को उठा करके एक रुकू पढ़ने की तौफीक नहीं होती, एक पेज दो पेज पढ़ने की तौफीक नहीं होती। ये बड़े अफसोस की बात, सोचना चाहिए हमें। तो ये कुरान के हवाले से कुछ जरूरी बातें, कुरान के हवाले से तरतीब बनाए रमजान में कि मैं इतनी बार पढ़ूंगा हर नमाज के बाद इतनी बार, और जो है फला टाइम में इतनी बार, पूरी तरतीब बनाए और उसी हिसाब से कुरान को मुकम्मल पढ़ने की कोशिश करें कम से कम एक बार। अच्छा, इसी में अगली बात यह है कि अगर अल्लाह ने आपको माल दिया है, आप मालदार हैं, और आपके जहन में कहीं तरतीब है कि मैं फला मौके से उमरा के लिए जाऊंगा, तो आप फला मौके से नहीं, रमजान में उमरा करने का प्लान बनाइए। क्यों भाई? ठीक है, रमजान के अलावा दिनों में क्या होता है, पैसे थोड़े कम लगते हैं, 85,000, 90,000, 95,000, वही आपका रमजान में हो सकता है 1,20,000 लगे, 1,30,000 लगे, आप क्या करें, रमजान में जाएं। क्यों? प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि रमजान में उमरा तअदिलु हज्जतन, उसका सवाब एक हज के बराबर मिलता है। रमजान में उमरा एक हज के बराबर सवाब। दूसरी रिवायत आपने फरमाया औ तअदिलु हज्जतन मई, या मेरे साथ हज करने के बराबर सवाब मिलता है। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने रमजान में उमरा किया, गोया कि आपने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज करने का सवाब हासिल किया। 20,000 की क्या हैसियत, 20,000 और ज्यादा लगाएं इस रमजान न सही, कोशिश करें जिंदगी रही आइंदा रमजान में प्लान बनाएं कि आप जाएंगे रमजान में इंशाल्लाह उमरा करेंगे। ये प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक बात जो आपको मतलब बतलाने के लिए, बहुत दफा लोगों को मालूम नहीं होता तो और दिनों में जाते रहते लेकिन रमजान में नहीं जाते, क्यों? इसलिए कि रमजान भाई ठीक है, आपकी दुकान है, दो दिन के लिए चले जाएं, उमरा तो 3-4 घंटे में हो जाता है, 3-4 घंटे में उमरा हो जाता है, दो दिन के लिए, एक दिन के लिए जाए आ जाए, लेकिन जो जाता है उसका आने का दिल कहां करता। ठीक है, तो रमजान में उमरा करने की तरतीब बनाएं, ये 11वीं बात। 12वीं बात इसमें यह है, तौबा और इस्तिगफार का इल्तिजाम करें। तौबा और इस्तिगफार, रमजान से पहले आप तौबा इस्तिगफार करें अल्लाह से कि पिछला रमजान बहुत बुरा गया, पिछली जिंदगी के अय्याम जो है बड़े अजीबो गरीब गुजरे, गुनाह हुआ, ये हुआ, वो हुआ, अल्लाह पिछले रमजान बहुत सी नेकियां नहीं कर सका था, इस रमजान और नेकियां करने, आप तौबा करें पिछले गुनाहों पर और आइंदा रमजान के लिए आप मुकम्मल अज़्म करें और उसी अज़्म और पक्के इरादे के साथ रमजान के महीने में दाखिल हो, और जिस अज़्म और इरादे के साथ दाखिल हो रहे हैं उसी अज़्म और इरादे के साथ आप रमजान की नेकियों को समेटने की कोशिश करें। 13वीं बात क्या है, मुसारा और मुसाबका, मतलब नेकी करने में एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करें, एक दूसरे से आगे बढ़े, फला जो है एक बार कुरान पढ़ रहा मैं दो बार पढ़ूंगा, ये अल्लाह की रजा के लिए, लेकिन कोशिश ये करें कि फला जो है एक बार पढ़ रहा मैं दो बार, फला दो बार पढ़ रहा मैं तीन बार, ये कंपटीशन, ये मुसाबका, ये मुकाबला, ये जो है ज़हनियत हमारे यहाँ होनी चाहिए कि मुसारा सारिउ वसारिउ इला मग़फिरत मिन रब्बिकुम साबिकु इला मग़फिरत, अल्लाह ने कहा एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करो, मुसाबका करो, मुकाबला करो, ताकि एक दूसरे से नेकियों में आगे बढ़ सको। वल बाकियातु सालिहातु खैरुन इंद रब्बिका सवाबा, और आप जो नेकियां करते हैं ये बाकी रह जाने वाली नेकियां ये आपके रब के पास बहुत बेहतरीन बदले की सूरत में आपको मिलेगी। और इसी में एक और चीज़, वक्त की अहमियत का एहसास होना चाहिए। हमारे यहाँ क्या करते लोग, अरे ठीक है अभी तो आया है रमज़ान, अभी थोड़ी थकावट है, थोड़ा ऐसा कर लेंगे कर लेंगे कर लेंगे, फिर क्या होता है रमज़ान आता चला जाता, पिछला रमजान आया था चला गया, आज हम क्या बोल रहे हैं, अरे पिछला रमजान तो अभी गया था फिर एक और आ गया, ये भी आएगा चला जाएगा, ऐसा नहीं है कि आप अपना काम करेंगे ये रुका रहेगा, 29 या 30 दिन उसके बाद खत्म, उसके बाद ये रमजान भी खत्म हो जाएगा। आप क्या करें, वक्त की अहमियत का एहसास पैदा करें
और आने वाले रमज़ान को अपनी ज़िंदगी का आखिरी रमज़ान मानकर ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करने की कोशिश करें। नंबर 14, ज़रूरी सामान ईद के ताल्लुक़ से, रमज़ान के ताल्लुक़ से जो भी ज़रूरी सामान है वो रमज़ान से पहले ख़रीद ले। हमारे यहाँ क्या करते हैं लोग, ईद की ख़रीदारी को ईद के दिन तक रखते हैं। एक टोपी कब लेता है बंदा? फजर के वक्त। कब? चांद रात को। बनियान कब लेता है? चांद रात को। भीड़ में जाएगा मार्केट में, भीड़, पैर रखने की जगह नहीं होती, एक इंच के बराबर जगह खाली नहीं होती। क्यों जा रहे हो भाई? बनियान जो है वो रमजान से पहले भी मिलती है, दस्ती टोपी रुमाल सब रमजान से पहले भी मिलता है, इन सब में इतनी ताखीर क्यों? बहुत दफा जो है मार्केट का जायजा लेने, मार्केट में 70-80% से ज्यादा ऐसे लोग होते हैं जो सिर्फ मार्केट में जाते हैं, कोई काम नहीं होता। रमजान में आप ये काम कर रहे हैं। और मर्दों को तो छोड़िए, खवातीन माशाल्लाह हर तरफ ब्लैक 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 नजर आ, हर तरफ काले काले बुरखे नजर आ रहे, रोज आना जा रही है, कभी ये सहेली कभी वो सहेली, कभी हमारा बच्चा कभी इसके साथ कभी उसके साथ, कभी फलाने खानदान कभी ननद के साथ कभी भाभी के साथ कभी इसके साथ, तमाशा बना रखा। रमजान नहीं हो गया जो है मार्केट हो गया, खरीदने का जो है मौका हो गया, शॉपिंग सेंटर खुल गया है कि भाई रमजान आया ऑफर वाला महीना, चलो ज्यादा से ज्यादा इसमें माल खरीद लेंगे। कुछ तो अल्लाह का नेक बंदा बनने का सबूत दीजिए। रमजान की जरूरी खरीदारी, भाई ठीक है फल आप स्टॉक नहीं कर सकते, एक दो दिन का लाएं, दो दिन के बाद फिर जा करके ले आए, लेकिन आप कपड़े के लिए रमजान में रोज जाए, अभी मेरा वाला नहीं आया, अभी फला डिजाइन नहीं आई, अभी ये कपड़ा नहीं आया, अभी वो कपड़ा नहीं आया, अजीब तमाशा बना रखा, गलत बात है। सामान जो भी जरूरी है रमजान से पहले खरीद ले। हाँ कोई बहुत जरूरी चीज रह जाए ठीक है बाद में जाए ले, लेकिन उसके लिए रोज आना आपका मार्केट में जाना जरूरी नहीं है। ये 14वीं बात। आखिरी बात कि रमजान को नेकियों का महीना समझें, खाने पीने का नहीं। हमारे यहां लोग रमजान को खाने पीने का मौसम बना रखा, साल भर में जो डिश नहीं बनती है वो रमजान में बनती है। होटलों में भी यही मामला है, मालपुआ साल भर नहीं मिलता रमजान में मिलता है। अजीब तरह की फिक्र हो गई लोगों, रमजान को खाने में, होटलों को देखो पूरी रात खुले हुए हैं। ठीक है वो लोग आसानी के लिए, कुछ लोग सेहरी कर लेंगे, कुछ लोग कुछ खाना खा लेंगे, लेकिन हमारे लोग होटलों को आबाद किए रहते हैं। जिनका अपना घर है, घर में आसाइशें हैं, घर में बनाने वाली बेटी है, बीवी है, बहन है, वो लोग भी जाकर के होटलों का चक्कर लगा रहे हैं रमजान में। रमजान नेकियों का मौसम है, खाने पीने का नहीं। खाना पीना साल भर चलता है, साल भर खाना पीना चलता है। हमारे यहां जब कोई खास मौका हो, नेकियों का मौका हो, प्रोग्राम हो, बाज दफा लोग इतना तामझाम कर देते हैं कि बोलने वाला परेशान हो जाता है कि भाई बोलूं कि चुप हो जाऊं कि लोग खा लें। रमजान का महीना आता है, इतनी ज्यादा एहतमाम कि औरतों को जो है टाइम ही नहीं मिलता कि नेकियां कर ले, कुरान की तिलावत कर ले, बच्चों से फारिग हो ये काम करो, इससे फारिग हुआ बर्तन धुलो, बर्तन धुलने से फारिग हुआ रात को सोने का टाइम हो गया, ये हो गया वो हो गया। एक तरतीब बनाए, जब तरतीब बनाएंगे सारी चीजें अपने वक्त के हिसाब से होंगी। रमजान को नेकियों का महीना समझे, आने वाला महीना बड़ा मुबारक महीना, इसकी अहमियत का इसकी आजमत का एहसास पैदा करें और अपने आप को एक बेहतरीन इंसान के साथ साथ बेहतरीन मुसलमान बनाएं और इस बेहतरीन मौके से भरपूर फायदा उठाने की कोशिश करें। ये चंद बातें थी जो बड़े इख्तिसार के साथ मैंने आपके सामने रखने की कोशिश की है कि रमजान से पहले के जरूरी काम क्या क्या हो सकते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है अल्लाह हम सभी को सुनी गई बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सभी को आने वाले रमज़ान के महीने तक पहुंचा दे और इस मौके से इस महीने से हमें भरपूर फ़ायदा उठाने की तौफीक अता फरमाए। जब तक अल्लाह दुनिया में ज़िंदा रखे, इस्लाम और ईमान पर ज़िंदा रखे, खातिमा हो तो खातिमा बिलखैर हो। व सल्लल्लाहु तआला अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें ताकि आपके लिए ज़रिया नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।